राजनीति की बिसात पर तेजी से बढ़ते बीजेपी के कदमों को रोकने के लिए अब तमाम विपक्षी दलों ने एकजुटता की कवायद शुरू कर दी है। 2019 लोकसभा चुनाव से पहले विपक्षी दल राष्ट्रपति चुनावों में ही बीजेपी के जीत का रथ रोकना चाहते हैं। सोनिया गांधी के नेतृत्व में विपक्षी दल अब राष्ट्रपति चुनाव में जीत की राह देख रहे हैं। बीजेपी उम्मीदवार को टक्कर देने के लिए कई बड़े विपक्षी नेताओं ने कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी से मुलाकात की है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के बाद माकपा अध्यक्ष सीताराम येचुरी भी कांग्रेस हाईकमान से मिले। उन्होंने भी सोनिया गांधी से विपक्षी दलों को एकजुट करने का आग्रह किया। सूत्रों की माने तो येचुरी और सोनिया गांधी ने ऐसा उम्मीदवार खड़ा करने की संभावना पर चर्चा की जो कि सभी धर्मनिरपेक्ष विपक्षी पार्टियों को मंजूर हो। बीजेपी को कड़ी चुनौती देने के लिए आरजेडी अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव भी अगले सप्ताह सोनिया गांधी से मिलने वाले हैं। राष्ट्रपति चुनाव से पहले विपक्षी दल गठजोड़ का गणित बैठाने की जुगत में लगे हैं। इसके लिए वामपंथी दलों के साथ साथ एनसीपी और आरजेडी में बातचीत का दौर शुरू हो चुका है। उधर पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने बीजेपी का मुकाबला करने के लिए क्षेत्रीय पार्टियों से एकजुट होने की अपील की है। तो राष्ट्रपति चुनाव में विपक्षी दल एकजुट होकर बीजेपी को चुनौती देने के लिए लामबंद हो रहे हैं, लेकिन अब देखना होगा कि विपक्षियों की जुगलबंदी से जीत किसके पाले में जाती है। देखते रहिए डीबी लाइव।